लेकिन एनी वर्स कंडीशन एनी रिस्क दे विच जिदा पैर जड़ा होवे सरो घर दी पौड़ी नहीं चढ़दा वो माउंट एवरेस्ट ते चढ़ के मैं कहना हाथ ऊपर के क्लब हो सकदा ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਰੋਣ ਨੂੰ ਮਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਲੇਕਿਨ ਰੋ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਚੀਕਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਚੀਕ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਲੇਕਿਨ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਰੋਗ ਦਾ ਡਰ ਹੀ ਰੋਗ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਡਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉਸ ਡਰ ਨੂੰ ਜੇ ਜੜੋਂ ਬਟਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਕੋ ਮਾਧਿਅਮ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬ੍ਰੇਨ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਨਾਲ ਹੋਰ ਭਰ ਲਓ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਨਾਲ ਹੋਰ ਭਰ ਲਓ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਤੋੜ ਸਿਰਫ ਨੌਲੇਜ ਹੈ ਉਹਦਾ ਤੋੜ ਕੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੂਬੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰੀਰਕ ਰੂਪ ਤੇ 200 ਸਾਲ ਬੰਨ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੰਨਣਾ ਕਿ 2000 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਪਲਾਸੀਬੋ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹਦੇ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਪਲਾਸੀਬੋ ਸਿਸਟਮ ਐਕਟਿਵ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਰਾਤ 50 ਟ੍ਰੇਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਤੇ ਕੇ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਸੀ ਜੇ ਜਿੰਦਾ ਰੱਖਿਆ ਤਾਂ ਪੱਕਾ ਕੋਈ ਇਤਿਹਾਸ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਤਿਹਾਸ ਇਹ ਬਣਾ ਕੇ ਹੀ ਹਟੂੰਗੀ ਉਸ ਲੜਕੀ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਈ 18ਵੀਂ ਜਾਂ 17ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿੰਦਾ ਹੈ ਲਾਈਵ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਇੰਟਰੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟੈਲੀ ਮੂਵੀਜ਼ ਵੀ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ YouTube ਤੇ ਕਾਫੀ ਚੈਨਲ ਹੈ असि अंदर इन्ने स्ट्रोंग होना है इन्ने स्ट्रोंग होना असि कला परिवार नहीं और असि पूरे विश्व नु दोनों लत्ता ते खड़ा करके रखे पूरे ज्यादा संतोष नहीं है लेकिन स्टोरी साडे तक आंदी है नहीं क्यों सानु आदत नहीं इन्हें रस नहीं मिलता कुदरत ने उस तरह के शरीर उस तरह की रूहां भेजिया ने मैं हमेशा कहना होना कि पूरे विश्व की आबादी 700 करोड़ है पर दुनिया 700 करोड़ लोगों करके नहीं चल रही दुनिया मात्र 3% लोगों करके चल रही है वो किसी भी रूप च किसे भी जेंडर दे विच किसी भी देश बैठे होंगे ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਰੋਣ ਨੂੰ ਮਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਲੇਕਿਨ ਰੋ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਚੀਕਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਚੀਕ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਲੇਕਿਨ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ ਔਰ ਰੈਗੂਲਰ ਤੁਸੀਂ ਦਿਨ ਤੋਂ 4 ਵਾਰੀ ਇਹਨੂੰ ਰੈਗੂਲਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਯਮ ਬੜਾ ਸਿੰਪਲ ਹੈ ਸਵੇਰ ਉੱਠੋ ਜਿਹੜੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਕਰ ਲਓ ਲੇਟਿਆਂ ਤੋਂ ਲੇਟੇ ਕਰ ਲਓ ਖੜੇ ਹੋ ਤਾਂ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਕਰ ਲਓ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ 2 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਕਰ ਲਓ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਰੋ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰ ਉੱਠ ਕੇ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਨਾਲ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਰੱਬ ਦੇ ਸੁਪਰ ਸੀ ਵੀ ਨਿਕਲ ਆਉਣਗੇ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਣ ਲੱਗੇ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਰ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਦੇ ਨੰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਕਾਰਜ ਫਿਰ ਰੱਬ ਦੇ ਸੁਪਰ ਕਰ ਲੋਗੇ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਗਿਰਦਾਸ ਕਰ ਲੋਗੇ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ ਇਮੋਸ਼ਨਲੀ ਸਪਿਰਚੁਅਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਤਾਂ ਲੇਕਿਨ ਜਿੰਨਾ ਬੰਦਾ ਸੈਕਸ ਕਰੂਗਾ ਉਹਨਾਂ ਜੀਵ ਲੰਬਾ ਜੀ ਜੀਵ ਹੈ ਹਾਂ ਟਾਈਮ ਦੀ ਟਾਈਮਿੰਗ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ 3 ਤੋਂ 4 ਮਿੰਟ ਦੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟ ਦੀ 3 ਤੋਂ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਧਾਉਂਦੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਨੂੰ 10 ਮਿੰਟ ਤੱਕ ਲਿਜਾ ਸਕਦਾ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਸ ਰੋਕਣੇ ਨੇ ਉਹ 4 ਸੈਕਿੰਡ ਕਿੰਨੇ ਸੈਕਿੰਡ ਤੱਕ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਵਧਾਉਂਦੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ 7 ਜਾਂ 8 ਸੈਕਿੰਡ ਤੱਕ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਟੈਮਿਨਾ ਗੇਰ ਹੋਵੇ ਸਨ ਕਰ ਸਕ ਕਰ ਪਾਵਾਂਗੇ ਅੱਛਾ ਲਾਸਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਿੱਖਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰੇ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਆਪਦਾ ਸ਼ਰਾ ਕਰੋ ਕਿ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਮੈਂ ਕਹੋ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਆਉਂ ਉਹ ਤਾਂ ਖੰਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁੱਠ ਮਾਰ ਕੇ ਕਲੱਪਿੰਗ ਕਰ ਦਿਓ ਨਾ ਬਸ ਰੋਗ ਦਾ ਡਰ ਹੀ ਰੋਗ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਹਰ ਹਰ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਆਏਗਾ ਚੈਪਟਰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੋਊਗਾ ਹੈਡਿੰਗ ਇੱਕ ਆਏਗਾ ਰੋਗ ਦਾ ਡਰ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਹੀ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰੋਗ ਲੱਗਾ ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਹੀ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਰੋਗ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਗ ਬਾਰੇ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਤਿੰਨ ਚੈਪਟਰ ਹੁੰਦੇ ਤਿੰਨ ਸੈਕਸ਼ਨ ਇਹ ਕੱਲਾ ਰੋਗ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਿਚਾਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਇਹੀ ਸਾਇੰਸ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਹਾਂਜੀ ਸੁਟੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰਕੀਟਸ ਲੋਕਾਂ ਚ ਜਦੋਂ ਗੱਲਾਂ ਲਾਉਣ ਦੀ ਆਈ ਸੀ ਬਸ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰਨ ਲਈ ਕੁਝ ਪਿਕਚਰ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਕੁਝ ਵੀਡੀਓਸ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਜੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਔਰ ਗਲੋਬਲ ਲੈਵਲ ਵੀ ਇਸ ਸਾਇੰਸ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਰਚੁਅਲੀ ਮੈਂਟਲੀ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਠੀਕ ਹੈ
सब तो पहला रोग रोग के रूप में होता है सब तो पहला क्योंकि असि उना टाइम साडा शरीर कब्जे च नहीं होता जिना टाइम ब्रेन कब्जे च ना हो ठीक है तो उन्हें बहुत खूबी पता है कि इन्होंने शरीरक रूप से 200 साल बन के रखे फिर आजाद हो कहते हम इस तरीके ना बनना है कि 2000 साल तो पहला जरूरत ना कर सकते उन्होंने कोशिश इस करके मैंटली बनना शुरू कर तो अज सानू सारे ने डर है कि मैनू ये रोग डर है या नहीं सब के अंदर यह डर है कि मैनू ये रोग ना हो और जो डर पैदा होता उदो तर्क खत्म हो जाता है ब्रेन का जो डर पैदा होता उदो तर्क खत्म चंगा भला सियाणा बहना होंगे भी रात को जो 12 बजे शमशान घाट के कोल की गुजरे कला हो डर होंगे कि नहीं होंगे बच्चे को तो आप कहने भी बच्चा डर डर बहुत एक्सपीरियंसेबल परसन भी कोई भी अपने कोई भी रात को पहले तो कोई हिम्मत नहीं करता उदू जाऊ क्योंकि अंदर डर है कुछ भी किसी भी तरह का हो सकता किसी भी रूप से हो सकता और डर के तर्क खत्म हो जाता वो पूरी सियाण खत्म हो जाती है उन्होंने दिमाग नहीं उन्होंने कह दिता कि सारा दिन इतने गुजरना दिन दिन पांच उम्र रात को क्लास लगी होंगी भूता से ठीक है तो उन्हें क्यों उन्हें गलों राही कुछ ना कुछ डिलीवरी ली हुई है गलों रही नॉर्मल आप सारे पिंड बिलोंग करते होंगे वो कहानियां होंगे नहीं हर पिंड सूरी वाले बोर्ड से रात में मैं मेरा बापू गया उन्हें मैंने सुनाया कहता मैं गया पुठे पैर चढ़े कहता बापू ने मारे चीका कहीं ना सुनिया इस एक कहानी है कि नहीं है मैं गलत नहीं कहता ठीक है अरे खेत थे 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 हाँ तो उसे अच्छा किसी ने चढ़ेन की कहानी किसी ने देह की कहानी वो तो कहते बहुत वाला देह रहा वो पहला बच्चा होंगे फिर जिमें कोल जाओ बहुत वाला हो जाता है नहीं है ठीक है पर उन्होंने भी उस तरह की स्टोरिया बनाना चिन्हना फिर टीवी सीरियल भी उस तरह बना तो कहने का मतलब पहला डर दिमाग में कैप्चर करने लिए पहला डर डर तक पहुँचाने लिए डिलीवरी किमें दी जाती है पहला गल्ला सुखी जाती है फिर उन्होंने सच तत् तौर पर सच करने लिए कोई पिक्चर कोई वीडियोज डिलीवर की जाती है वो किमें भी हुई ठीक है और जो ये दूसरी स्टेज तीसरी स्टेज पर असं सच मानना शुरू कर दें और जो सच मनना शुरू होने फिर साढ़े अंदर डर की वो जगह वह डर जगह बना लेंद जो डर ने जगह बना ली तो तर्क खत्म हो गया तेन कहते रोग का डर ही रोग आवाज नहीं आई लगता दारा डरे हो पिंड वाली भूत नहीं याद आ गई ठीक हाँ जी रोग का डर ही रोग है और उस डर आप उस डर जो जड़ों पटना है तो अपने को माध्यम कि अपने ब्रेन ज्ञान नाल होर भर लो अपने दिमाग नू ज्ञान नाल होर भर लो क्योंकि उदा तोड़ सिर्फ नॉलेज है उदा तोड़ की है सिर्फ नॉलेज वो तुसीं किसी किताब तो किसी ग्रंथ चो किसी अपने बनाए हुए नोटिस चो हासिल करो मैं इनफॉर्मेशन की गल नहीं कर रहा इनफॉर्मेशन होंगी जी तुसीं सुनते हो तो देखते हो नॉलेज होती जी तुसीं पढ़ते हो जां तुसीं लिखते हो पढ़ के वो नॉलेज है ये दो पार्ट ने सानू यह लगता कि शायद मैं यूट्यूब पर देख रहा तो मैं नॉलेज लिया नो वो इनफॉर्मेशन है क्योंकि तुम्हें नहीं पता है कि यह मैं सुनना चाहिए या इस करके इनफॉर्मेशन नॉलेज और हिंदी वो हिस्सा होंगे तुम उ पढ़ते हो जो तुम पढ़ना तो इस करके नॉलेज ही सानू ए बहर लैके आएगी तो अच्छ असी रोगों के डर चाह तो पूरे विश्व के एको ही साधन साढ़े 500 साल पहला गुरु नानक साहब ने जो ना स्कूल ना कॉलेज ना यूनिवर्सिटी जो ना स्कूल ना लोग पढ़ना जानते ना स्कूल भेजना जानते उस टाइम के भी 550 साल पहला आके उन्हें जे लोगों हनेरे चो बाहर कढ़िया सी तां उन्हें पेन पेंसिल ते अखर और अपनी लिपि अपनी भाषा और अपने लिटरेचर नाल बाहर कढ़िया सी तो जे 550 साल पहला फिलोसफी कामयाब हो सकती है जो स्कूल कोई स्कूल जाता ही नहीं सी अज तक आप सारे पढ़े लिखे बैठे ठीक है अच्छ साडा डर क्यों नहीं खत्म हो सकता कि नहीं हो सकता तो इस करके नॉलेज नाल जुड़ना बहुत जरूरी है ता ही तुहानू वापस लाइफ के वापस डायरी पेन फड़ाया गया कि चको हूँ तक डॉक्टर का पेन चलिया उन्हें लिखे ने आह भी टैसट करा आह भी टैसट करा आह भी टैसट करा
उन्हें लिखा असं टैसट करा करा के रद्दी रखी हुई है करने घर की रजिस्ट्री लभनी हो तो नहीं मिलनी 16 साल पुरानी रिपोर्ट मिल जानी है घर के सर्टिफिकेट नहीं मिले एजुकेशन जुड़े हुए लेकिन रिपोर्ट बुझनी जुड़ी बकायदा असी वास्ते बुकलेट लगाई हुई है कवर लगाए हुए मैं गलत नहीं कह रहा तो हुण तक उन्होंने पेन चले अज तुहाडा पेन चलेगा तुहाडे फ्यूचर लई तुहाडे बच्चे दे फ्यूचर लई और उस तो बाद तुसीं अपनी डायरी दे उत्ते हैडिंग च लिख सकोगे ताजो जदों उहदा पहला पन्ना कोई खोले तो पहले पन्ने च ही सारे रोग खत्म हो जाने चाहिए जिते यह लिखा होगा कि जे रोग लग सकता है तो ठीक भी हो सकता है तो कहते ये सारा चीज़ा तुसीं तां फिर ही उन्होंने इंट्रस्ट है कि अगर पता नहीं की लिखा भी जी रोग खत्म करने की गल की तो रोग का डर ही रोग है क्योंकि दिमाग में पहला गुलामी चो बाहर कढ़ना पड़ेगा और दिमाग के अंदर जो शब्दों के रूप में और जो पिक्चर के रूप में कोई चीज़ जगह बना लेंदी है फिर बॉडी अपने आप ही गुलाम बन जाती है। ये अरुणिमा सिन्हा बड़ी मोटिवेशनल स्टोरी मैं मिली तो मैं चाहिए कि शेयर करनी चाहिए। ट्रेन से सफर कर रही थी बदमाशा ने चेर खोन की कोशिश की यूपी की लड़की और धक्का देता ट्रेन के उत्तों और डबल लाइन से उतो नीचे डिग पी ट्रेन उपर की लंघ गई लत पैर कटिया गया पूरी रात 49 ट्रेन उपर की गुजरिया 49 ट्रेन उपर की गुजरिया साफ फिर भी चल रही पिंड के लोग कट्ठे होए ट्रॉली विच पाया दिल्ली लै गए जो होश आया देखिया कि मेरा एक पैर नहीं सी होश आया पता लगा कि करीब 40-50 ट्रेन मेरे उपरों गुजरिया ने फिर भी जिंदा तो वो अंदर वो प्लासीबो सिस्टम जिसे आप जिक्र करते होंगे वो प्लासीबो सिस्टम एक्टिव होया कि जे उन्हें मैं मारना हों तो रात 50 ट्रेन के थले देकर मार देना सी जे जिंदा रखे तो पक्का कोई इतिहास लिखना चाहता है तो मैं इतिहास ये बना के ही हटूंगी। हुण तक 7 पीक दीआं जिहड़ियां माउंटेन ने जिहड़ियां पीक दी माउंट एवरेस्ट उह उत्थों तक पहुँच चुकी है। पिछले 2015 दे विच राष्ट्रपति ने उहनूं सन्मानित किया हैगा और बहुत वड्डे अवार्ड के नाल और रोग पद्म श्री के नाल 2015 दे विच सन्मानित किया सी प्रेजिडेंट उहने साबित किया कि इंसान रोग का डर ही रोग है। मैं उहदी एग्जाम्पल देने की कोशिश उन्हें साबित किया कि आदमी विकलांग शरीर तो नहीं होंगे मन तो होंगे है जो मन तो विकलांग हो गया तो समझो हमेशा लिए विकलांग हो गया। दस सब तो पहला अपने ब्रेन अपने मन अपने माइंड को स्ट्रॉन्ग करना है। उस लड़की की एग्जाम्पल है मैं कोई 18वीं या 17वीं सदी की कहानी नहीं सुना रहा अज भी जिंदा है लाइव मिल सकते हो सुन सकते हो और इंट्रो तुम कर सकते हो उन्होंने सारी डिटेल लै सकते हो उन्होंने उन्होंने स्टोरीज उन्होंने टैली मूवीज भी बनिया हुई काफ़ी सारी यूट्यूब पर काफ़ी टेल मिल जाती है। रोग का डर ही रोग उस लत कट्टी गई थी 50 ट्रेन उपर की गुजर गया आई थिंक आप परमेश्वर ने बख्शा होया सब कुछ साढ़े को कंप्लीट है या सर आप इस तरह की कोई सिचुएशन का सामना नहीं करना पाया ना ही किसी करना पा या सर सब कुछ साढ़े को दोनों हाथ दोनों पैर जिन्हें माँ के गर्भ चो लैके पैदा हो सारा कुछ कंप्लीट है या नहीं या सर आवाज दिलो आवे सब कुछ कंप्लीट लेके बैठे हो तो फिर भी क्यों ढेरी ढाके बैठे हा रोग का डर ही रोग है। अपने आप नू अपने मन की विकलांगता खत्म करिए। आर यू रेडी असी अंदर इन्ने स्ट्रोंग होना इन्ने स्ट्रोंग होना असी कला परिवार नहीं और असी पूरे विश्व नू दोनों लत्तां ते खड़ा करके रखना पूरे विश्व संतोष नहीं है लेकिन स्टोरी साढ़े तक आती है नहीं क्यों सू आदत नहीं इन्हें चो रस नहीं मिलता हाँ रस नहीं मिलता पर किसी को जीवन जरूर मिल जाता जो असं इस स्टोरी इंट्रोड्यूस तो ये उन्हें अपनी लड़ाई लड़ी अज हजारा लोगों ने टॉप दत जिड़िया पीक चोटियां ने उन्होंने कर चुके और विश्व के हर स्टेज के उत्ते सन्मानित किया गया उसका एक पैर नहीं है सर उसकी मैं इंटरव्यू सुन रहा उन्हें दसिया कहते अज भी माउंट एवरेस्ट के उपर 200 लोग गए ने वापस नहीं आए उन्हें दसिया कहते उत्ते ऑक्सीजन लेवल इन्ना घट जाता है कि उत्थे एक इंच पैर हटाना भी अगे लेके जाना भी शरीर लिए बहुत वड्डी एनर्जी होती है।
ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉੱਪਰ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਮੇਰਾ ਹਰ ਕਦਮ ਲਾਸ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਲਾਸ਼ਾਂ ਵਿਛੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਪਾਏ ਲੇਕਿਨ ਇੰਨੀ ਵਰਸਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਇੰਨੇ ਰਿਸਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦਾ ਪੈਰ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਨੂੰ ਘਰ ਦੀ ਪੌੜੀ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਉਹ ਮਾਊਂਟ ਐਵਰੈਸਟ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਗਈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੱਥ ਉੱਪਰ ਕੇ ਕਲਮ ਹੋ ਸਕਦਾ पूरे विश्व की आबादी 700 करोड़ है पर दुनिया 700 करोड़ लोग करके नहीं चल रही दुनिया मात्र 3% लोग करके चल रही है वो किसी भी रूप किथे भी जेंडर दे विच किसी भी देश बैठे होणगे लेकिन अलग अलग जगह से परमेश्वर ने इस तरह करके चोगा सुटिया होया अलग अलग जगह से अलग अलग रूप से अलग अलग परसनैलिटी उन्होंने एग्जाम्पल सैट कीतियां ने जिहड़ी चीज नामुमकिन सी उन्होंने मुमकिन करके दिखाया वह 3% लोगों दी कहानियां सुन के कुछ लोग इस धरती दे जिंदा रहण दी आस उम्मीद लगा के बैठ गए उन्हां 3% दे विचों सी आए अरुणिमा सिन्हा और आई थिंक अपने विचों भी तुसीं तुहाडे च भी बहुत सारी एग्जाम्पल इस तरह दी ने कुलवंत जी ने बहुत वारी कवर कीता एज अ पेशेंट जिन्हों डॉक्टर ने मना करता से नो करते ये क्यों करवाने असं ता जो रोग का डर साढ़े अंदर खत्म हो जाए नैक्सट आते हैं अबाउट बॉडी अगे नॉलेज का पार्ट आ गया बॉडी के बारे कुदरती रचनावां विचों शरीर की रचना एक बहुत कठिन जटिल पर सुंदर रचना है परमेश्वर ने इस धरती से सब तो जो सुंदर चीज बनाई है तो साडा शरीर है ये सब तो सुंदर चीज बनाई इस नूं चलाउण वाली शक्ति इसके अंदर है नॉर्मली आप कहने कि मेरा शरीर आप कहने कि मेरा आप इतनी कहने कि मैं शरीर ये गलत नहीं कहते कि कहने आप मेरा शरीर का मतलब जो क्या मैं ते मेरा शरीर आप पेन है अपने को मेरा पैर यह नहीं कहते कि मैं पैन य मतलब क्यों गया मैं ते मेरा शरीर असं कि जाने तो ठीक है आप दो जाने आप चालक है सानू परमेश्वर ने एज ए चालक एज ए ड्राइवर अंदर रखे कुदरत और इस वड्डी गल की ड्राइवर नू नॉलेज ना होने करके उन्हें ये अंदर कई तरह के फॉल्ट पैदा कर लो मैं ते मेरा ਸਰੀ ਕਿੰਨੇ ਜਾਣੇ ਆਪਾਂ ਸਾਡਾ ਠੁੱਕਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਕਿੰਨੇ ਜਾਣੇ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੇ ਜਾਣੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੱਲੇ ਕਿਤੇ ਜਾਓ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਪੁੱਛੇ ਕਿੰਨੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਖਾਓਗੇ ਇਧਰ ਤੋਂ ਨਾ ਆ ਦੋ ਹੀ ਰਹੇ ਰੋਟੀ ਇੱਕ ਹੀ ਖਾਏਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋ ਜਾਣੇ ਆ ਗਏ ਆਪਾਂ ਸੋ ਇਹ ਇਨੀ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਹੀ ਇਹਦਾ ਰਖਵਾਲਾ ਬਣਨਾ ਹੈ ਸਰੀਰ ਦਾ मैं ही इहदा डॉक्टर बनना है और मैं ही इहनूं बचाउण दा काम करना इस शरीर नूं सही चलाउण लई की चाहिए सब तो पहला संतुलित भोजन जल हवा काम करन दी बुद्धि दा विकास ताकत ते मौका छे चीज़ां सानूं शरीर नूं सही चलाउण लई चाहिए होंदी संतुलित भोजन इहदे उत्ते आपां अक्सर डिस्कशन करदे हां बहुत सारे वीडियोज़ तुसीं फॉलो करदे हो कि थोड़े भोजन च फाइबर होना चाहिए विटामिन होने चाहिए मिनरल्स होने चाहिए साढ़े भोजन के